गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू फिजिक्स क्लास। इन प्रीवियस क्लास वी वर स्टडीइंग सम प्रीवियस ईयर बोर्ड क्वेश्चंस। वी हैव सीन क्वेश्चंस रिलेटेड टू अल्टरनेटिंग करंट। टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व सम क्वेश्चंस फ्रॉम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चैप्टर। ऑलराइट, सो लेट्स कम टू अवर फर्स्ट क्वेश्चन, दैट इज ऑब्टेन द एक्सप्रेशन फॉर म्यूचुअल इंडक्शन इंडक्टेंस ऑफ अ पेयर ऑफ लॉन्ग कोएक्सियल सोलेनोइड ऑफ लेंथ L, both these solenoids are of length L and radii R1 and R2. All right, where R2 is greater than R1. So total number of turns in the two solenoids are also given, that is N1 and N2. All right, we have to calculate the mutual inductance, means the mutual relationship between these two solenoids. So firstly, we will draw the figure and then we'll come to our expression. See, here we have two solenoids. First is of turns N1. Second is of turns N2. Alright. The length of the two solenoids are same, but the radius is somewhat different. That is, R2 is greater than R1. So for first solenoid, if I say this is our first solenoid, here the length is L, number of turns are N1 for this solenoid, and the radius is R1. Here the radius is R1. At the same time, second solenoid, which is of slightly greater radius but length is same, is bounded over this solenoid. Alright, so second solenoid is this. This one is our second solenoid. It has number of turns N2. Length is same, but radius is R2. Radius is R2, which is slightly greater than R1. So we have to calculate the mutual inductance of the two solenoids. Alright. So firstly, what will be the steps? Firstly, we will calculate the magnetic field produced by first solenoid. Alright. When the current I1 is flowing in the first solenoid. It is given here, or you can assume it also. Alright, so current I1 is in first solenoid. This will produce a magnetic field in the first solenoid. So we have to calculate the magnetic field of the first solenoid. Magnetic field in first solenoid due to current I1. This we are going to write. See, this question is asked in 2017, 14, 11 and 10. And one numerical was also asked from this particular question, this particular expression in 2019 also. Alright. So, the magnetic field in first solenoid due to current N1 can be written as B is equals to mu naught Ni. I am writing it very clearly, that small n is actually the number of turns per unit length. So n can be written as mu naught, n ki jagah n1 by l, and I ki jagah I1. So it is the magnetic field produced by first solenoid. Alright, now this is our expression. It is I1. Alright, I1. Now this is our equation 1. Second, we have to calculate the magnetic flux linked with first solenoid. Alright, so magnetic flux linked with first solenoid will be phi is equals to B into A, magnetic field into area. So just because these two coils are bounded over each other, alright, second one is bounded over the first and the length is same. Alright, so we can say the magnetic flux, if I say this one is primary, N1 is primary, and this one is secondary. So the same flux which is linked with primary will also be linked with secondary. Alright. So we can say the flux linked with secondary is same as the number of flux linked with primary. So flux linked with secondary
secondary matlab N2. Alright? Secondary will be same as the flux link with primary. If I say it is phi 2. Alright? Second value ko phi 2 naam de diya. But this will be same as the flux link with primary. B, A. But this time we are talking about phi 2. Secondary value ke saath. To area A2 wala use karenge. Alright? Aur yahan se phi kya hai? B hai. Magnetic field. Alright? सो मैग्नेटिक फील्ड कौन सा, जिसने पहली वाली में फ्लक्स पैदा किया वही मैग्नेटिक फील्ड दूसरी वाली में भी फ्लक्स पैदा कर रहा. सो वी कैन से दिस मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूसिंग दिस मच. सो म्यू नॉट एन वन आई वन ए बाय एल, दिस इज द फ्लक्स लिंक विद सेकेंडरी. ऑलराइट, तो ये हमारा एक्सप्रेशन हो गया. नाउ द म्यूचुअल इंडक्टेंस. Mutual inductance can be written as M I is equals to N2 phi 2. ये हमने पढ़ा है, phi equals to MI है ना, या LI. तो लेकिन यहाँ number of turns N2 है. हमने एक expression पढ़ा था mutual inductance में, लिखी ले रहा हूँ. Mutual inductance M will be equals to, या हम ऐसे कहते हैं MI is equals to N phi. Phi is equals to LI या MI होता था, लेकिन यहाँ phi नहीं, n phi, number of turns n है. ठीक है, तो n phi is equals to this, but we are talking about mutual inductance of first and second. तो second को हम अगर base मान के चले तो n2 phi 2 is equals to m i. i कौन सा, i1. ठीक है, तो n2 phi 2 upon m i1. So we can write this expression as here I'm looking a block. M I1 is equals to N2 phi. So I M is equals to N2 phi 2 by I1. N2 phi 2 by I1. So we'll put the value of phi 2 here. Alright, put the value of phi 2. M is equals to N2 phi 2. Phi 2 is this much. And I1 is in denominator. So it is mu naught N1. Phi 2 की वैल्यू रख रहा हूं, N2 है ही, N1 है, N2 है ही पहले से, N2 I1 A by L यहां पे है और I1 यहां पे है. ठीक है, एंड L भी है और I1 भी है. तो यहां हम ले सकते हैं, देखिए I1 से I1 कैंसिल आउट. ठीक है, अब यहां N1 N2 दो चीजें हैं, तो N1 by L को मैंने क्या कहा था, मैंने मान लिए स्मॉल एन कहा था, नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेते प्राइमरी, तो हम इसको N1 कह देते हैं. तो N1 by L is equals to N1 हम यहां लिख सकते हैं. M is equals to mu naught स्मॉल N1 यूज कर लिया, N2 है ही यहां पे, I1 कैंसिल आउट हो गया है, A L का नीचे का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया. दिस एक्सप्रेशन mu naught N1 N2 A. अगर आप स्मॉल N1 में यानी टर्न्स पर यूनिट लेंथ में ना चेंज करते, आप इसको केवल वही एक्सप्रेशन रखते, तो ये N1 by L ही रहता है, N1 into A by L, तो आप उस तरह भी लिख सकते थे. ऑलराइट, सो दिस इज द म्यूचुअल इंडक्टेंस ऑफ द टू प्राइमरी कॉइल्स विच आर बाउंडेड ओवर वन अनदर. ऑलराइट, सो नाउ सी द सेकेंड क्वेश्चन. सो दिस इज अवर नेक्स्ट क्वेश्चन. ऑलराइट, दिस इज again from mutual inductance. We have to calculate the expression for mutual inductance for two concentric circular coils, one of radius R1 and the other of radius R2, where R1 is smaller than R2, placed coaxially with centers coinciding with each other. Alright, so we have to obtain the expression for mutual inductance. It is also not so difficult. Here we have two circular coils, one over the other. Number of turns can be calculated as one, single turn. Alright, so aise kuch coil hai where first has R1 and second coil has radius R2. We have to obtain the expression for mutual inductance. तो ये क्वेश्चन आया है 13 में, 16 में, 9 में, 6 में, और इस तरह के क्वेश्चंस या इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल्स हर बार देखने को मिलते हैं. तो चलिए सॉल्व करते हैं.
field for the circular current carrying coil can be written as, if I say, if the first coil has n one number of turns, पहली कॉइल में n one number of turns थे, then if current I one is in first coil having n one number of turns, then magnetic field due to first coil will be B is equals to mu naught Ni by 2R. अगर आपको ये एक्सप्रेशन याद हो तो mu naught Ni by 2R, नहीं कैपिटल द टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, mu naught Ni by 2R. सो हियर n इज n1, I इज I1, R इज R1. सो mu naught n1 I1 by 2R1. सो दिस विल बी दी एक्सप्रेशन फॉर मैग्नेटिक फील्ड. ये हमारे थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हमको पता है पहले से, तो दिस कैन बी ट्रीटेड एज इक्वेशन वन. नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड. सी द सेम नंबर ऑफ फ्लक्स लाइन्स विल बी लिंक्ड विद सेकेंड कॉइल ऑल्सो, क्योंकि यहां से जो फील्ड लाइन्स निकल रही होंगी पहले से वही फील्ड लाइन दूसरे से भी एसोसिएटेड है, दूसरे कॉइल से भी लिंक्ड होंगी. सो वी कैन से the flux linked with first coil will also be linked with second coil. Alright? So, from mutual induction relation, or we can say from linking of the first and second coil, okay? हम कह सकते हैं flux linked with second coil N2 phi 2, क्योंकि N2, if N2 number of turns, हमने पहले वाले में number of turns कितना माना N1, दूसरे में कितना माना N2. आप चाहे तो इसको एक सिंगल वन लेके भी सॉल्व कर सकते हैं, जनरलाइज्ड वे में आंसर चाहते हैं तो हमने एन वन और एन टू ले लिया है. ऑलराइट, सो एन टू फाइव टू द सेम फ्लक्स लिंक विल बी विद दिस फर्स्ट सेकेंड कॉइल ऑल्सो. देखिए मैग्नेटिक फील्ड पहले वाले का दूसरे वाले कॉइल में भी फ्लक्स दे रहा है. सो मैग्नेटिक फील्ड रिस्पॉन्सिबल फॉर द फ्लक्स इज बी वन, लेकिन वो किसमें दे रहा है मैग्नेटिक फील्ड, सेकेंड वाली कॉइल में भी. ऑलराइट, सो वी कैन से एन टू फाइव टू कैन बी ट्रीटेड कैन बी रिटन एज बी इनटू ए, वेयर बी इज दिस मच फ्रॉम द फर्स्ट, सो बी इनटू ए. लेकिन कितने एन टू है ना, फाइव बराबर बी होता है, एन टू फाइव बराबर बी एन टू ए है ना, तो बी एरिया कौन वाला, दूसरा वाला, क्योंकि दूसरे से लिंक है ना, और एन टू तो हमने यहां मल्टीप्लाई किया ही, इसलिए एन टू मतलब ये फाइव इक्वल्स टू बी ए हो गया और एन टू मल्टीप्लाई. सो एन टू फाइव टू इज इक्वल्स टू दिस मच बी ए टू एन टू. ऑलराइट, सो वी कैन कैलकुलेट इट बाय पुटिंग बी हियर. तो अभी हम अभी नहीं रख रहे हैं, बाद में रखेंगे. दिस इज अवर सेकेंड इक्वेशन. नाउ द म्यूचुअल इंडक्टेंस है ना, तो म्यूचुअल इंडक्टेंस कैन बी रिटन एज, अभी हमने पहले देखा है एन टू फाइव टू इज इक्वल्स टू एम I1 लिख सकते हैं. इसी में M इज इक्वल टू एन टू फाइव टू बाई आई वन, आप ये सारी वैल्यूज में रखने जा रहा हूं. ठीक है, तो अब हम इस वैल्यूज को लेके रखेंगे, विल गेट M इज इक्वल टू एन टू फाइव टू, एन टू फाइव टू इज इक्वल टू ये पूरा पूरा B, B रखते हैं म्यू नॉट, देखिए इसको मैं छोटा लिख देता हूं एन आई वन, B यहां से पहले एक्सप्रेशन से म्यू नॉट एन वन आई वन बाई टू आर वन रख दिया. ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई एन टू फाइव टू हो गया, डिवाइड में वन बाई आई वन भी होना चाहिए, वन बाई आई वन भी हो गया. एन टू फाइव टू की जगह बी ए टू एन टू डी लिखना है, एन टू फाइव टू की जगह बी रख दिया. ए टू यानी सेकेंड वाले का हमें रेडियस पता है आर टू, सो पाई आर टू स्क्वायर और एन टू एन टू रख दिया, और फिर उसके बाद एन टू फाइव टू की जगह हमने ये रख दिया, अब नीचे आई वन रख दिया. देखिए ठीक है, तो हमारा जो एक्सप्रेशन तैयार होगा वो क्या हो जाएगा, देखिए एम इज इक्वल्स टू हाफ, वन बाई टू अलग कर लो, आई वन कैंसिल आउट हो जाएगा. ठीक है, क्या क्या एक्सप्रेशन आ रहे हैं, म्यू नॉट
m1 n2 दिख गया, i और i1 कैंसिल आउट, पाई r2 स्क्वायर दिख गया, अपॉन में क्या आ गया r1 ठीक है। तो हमारा जो एक्सप्रेशन हो गया वो हो गया हाफ म्यू नॉट पाई n1 n2 r2 स्क्वायर डिवाइडेड बाई r1। सो दिस विल बी आवर एक्सप्रेशन फॉर म्यूचुअल इंडक्टेंस। हम एक बार फिर से देख लेते हैं कि हमने किया क्या था। फर्स्टली वी हैव कंसीडर्ड टू कंसेंट्रिक कॉइल्स हैविंग रेडियस r1 एंड r2, ऑलराइट। r1 हैविंग नंबर ऑफ टर्न्स n1, r2 हैविंग नंबर ऑफ टर्न्स n2, ऑलराइट। देन वी हैव कैलकुलेटेड द मैग्नेटिक फील्ड फ्रॉम द फर्स्ट कॉइल। सिंस नंबर इफ आई हैव कंसीडर करंट i1 इन द फर्स्ट कॉइल विच इज प्राइमरी, सो i1 इज जनरेटिंग b1 मैग्नेटिक फील्ड विच इज b1 ही हमारा फर्स्ट वाले का मैग्नेटिक फील्ड है। तो म्यू नॉट एन आई बाई 2r, म्यू नॉट एन मीन्स नंबर ऑफ टर्न्स, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स n1, करंट इज i1 वी हैव कंसीडर्ड, r1 इज द रेडियस 2r1, ऑलराइट। सो इट इज द मैग्नेटिक फील्ड इन प्राइमरी। नाउ दिस मैग्नेटिक फील्ड इज जनरेटिंग सम मैग्नेटिक फ्लक्स एंड दिस फ्लक्स इज लिंक्ड विद द सेकेंडरी, सो मैग्नेटिक फील्ड b1 इज ऑल्सो यूज इन सेकेंडरी, ऑलराइट। सो इन सेकेंडरी द नंबर ऑफ फ्लक्स लिंक विल बी 5-2, बट देर आर n2 नंबर ऑफ टर्न्स, सो इट इज n2 5-2, तो फ्लक्स विल बी मल्टीप्लाइड बाई n2, सो इट इज ba2 मल्टीप्लाइड बाई n2, ऑलराइट। सो b इज द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द फर्स्ट, a2 एरिया ऑफ द सेकेंड, क्योंकि ज्यादा एरिया में वही फ्लक्स है, तो ba2 n2। एंड ये रिलेशन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, म्यूचुअल इंडक्टेंस का मेन रिलेशन तो यही है, हमने इसको इस्तेमाल कर दिया। n2 phi 2 is equals to mi जब म्यूचुअल इंडक्टेंस है, और जब सेल्फ इंडक्टेंस है तो होता था n phi is equals to li, ठीक है। सो इट इज n2 phi 2 is equals to mi1, ऑलराइट। नाउ पुट दीज वैल्यूज n2 phi 2, m हमें चाहिए, m अलग लिखा है, n2 phi 2 by i1, m में अब n2 phi 2 हमने यहां निकाला है, ba2 n2, b ये एक्सप्रेशन अपने आप में b है, यहां से यहां तक b है, ये देखिए a2 भी है, a2 की जगह मैंने पाई r2 स्क्वायर इस्तेमाल किया, एरिया ऑफ द सेकेंड कॉइल, n2 नंबर ऑफ टर्न्स इन सेकेंडरी, और i1 के हमारे एक्सप्रेशन के डिवाइड में ये था, तो ये एक्सप्रेशन में i1 है। उसके बाद हमने सारी वैल्यूज को सॉल्व किया और ये हमारा फाइनल एक्सप्रेशन आ गया। ऑलराइट, नाउ कम टू नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ सी दिस क्वेश्चन, दिस इज ऑल्सो अ वेरी पॉपुलर क्वेश्चन, इट इज रिलेटेड टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, अ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ EM इंडक्शन। अ जेट प्लेन इज फ्लाइंग हॉरिजॉन्टली विद स्पीड 900 किलोमीटर पर आवर, BH द हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड इज गिवन एज 5.0 into 10 to the power minus 4 tesla, angle of dip is also given, that is 30 degree, calculate the potential developed between the ends of the wings which is 20 meters long, alright. So this question is very easy, we have to consider our practical application of this theory, that is when a metallic rod is moved perpendicular to the magnetic field, मैग्नेटिक फील्ड में मान लीजिए बी मैग्नेटिक फील्ड है, उसमें ऐसे परपेंडिकुलरली अगर मूव करती है, इस मूवमेंट की स्पीड जो है वो वी हो, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू वी हो, और लेंथ इस रॉड की अगर एल हो, ठीक है, एल लेंथ का रॉड हो, ऐसे मूव कराया जाता है, तो उसमें जो पोटेंशियल डेवलप होता है, पोटेंशियल इट इज कैपिटल बी पोटेंशियल, या फिर कहते हैं उसके एंड्स पे जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है, इट इज बी स्मॉल बी एम, बी वेलोसिटी लेंथ, ठीक है। यही एक्सप्रेशन हमको यहां पे इस्तेमाल करना है, लेकिन वो इस कंडीशन इसकी शर्त क्या है, मैग्नेटिक फील्ड शुड बी परपेंडिकुलर टू द मोशन ऑफ द कंडक्टर, ऑलराइट। सो आई एम गोइंग टू मेक दिस क्वेश्चन। Here we have
an aeroplane. All right, aeroplane which is moving horizontally. ठीक है, इसके wings के wing का जो span है it is L, L length का है. मैग्नेटिक फील्ड उस एरिया में हमें हॉरिजेंटल मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है. वी हैव गिवन हॉरिजेंटल मैग्नेटिक फील्ड BH. लेकिन कंडीशन क्या थी हमारे पीछे की, कि मोशन ऑफ द कंडक्टर के परपेंडिकुलर होना चाहिए मैग्नेटिक फील्ड. यानी अगर मान लीजिए उस जगह पे मैग्नेटिक फील्ड की जो परपेंडिकुलर वैल्यू है दैट इज दिस बी वी हो, अगर है ना वर्टिकल वर्टिकल, तो हमें वही वर्टिकल वैल्यू चाहिए. कि अगर हॉरिजेंटल प्लेन है तो मैग्नेटिक फील्ड 90 डिग्री पे होना चाहिए, तो हमें बी बी चाहिए. ठीक है, और इसीलिए एंगल ऑफ डिप दिया था उन्होंने. ठीक है, सो फर्स्टली वी हैव टू कैलकुलेट द एंगल ऑफ डिप. ऑलराइट, एंगल ऑफ डिप सॉरी मैग्नेटिक फील्ड द वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड फ्रॉम रिलेशन tan of एंगल ऑफ डिप tan 30 डिग्री इज इक्वल्स टू बी वी बाई बी एच. ये होता है tan ऑफ थीटा, tan ऑफ एंगल ऑफ डिप इज इक्वल्स टू बी वी बाई बी एच. बी वर्टिकल अपॉन बी हॉरिजॉन्टल एट एनी पर्टिकुलर लोकेशन. सो हियर वी कैन कैलकुलेट बी वी, बी वी इज इक्वल्स टू बी एच tan 30. सो बी वी इज इक्वल्स टू बी एच, बी एच इज दिस मच 5 × 10⁻⁴ and it is multiplied by 1/√3. So this is our expression for the vertical component of the magnetic field. Now we have to calculate just because we have seen the vertical component of the magnetic field. Now we have to calculate the potential difference. B we have got V. ये हमें क्योंकि टेस्ला में दिया हुआ है मैग्नेटिक फील्ड, तो हमें इस स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेना चाहिए क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड इज गिवन इन टेस्ला SI यूनिट. सो स्पीड ऑफ प्लेन, या प्लेन कह लें या विंग्स ऑफ द प्लेन कह लें, बात एक ही है. स्मॉल v इज इक्वल टू 900 किलोमीटर पर आवर, मीटर पर सेकंड के लिए 5/18 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये मीटर पर सेकंड में हो जाएगा कितना आया, 18 × 95 × 5×25, तो कितना आ रहा है 2500 किलोमीटर पर आवर है, तो कितना हो जाएगा, ओ सॉरी 250 मीटर पर सेकेंड. ऑलराइट, अब देखिए 250 मीटर पर सेकेंड इज द स्पीड. नाउ वी नो द लेंथ, लेंथ इज हियर 20 मीटर्स एल, इसको मैंने एल नाम दे दिया. सो व्हाट विल बी द एक्सप्रेशन फॉर द पोटेंशियल जनरेटेड, सो विल राइट, सो द पोटेंशियल इंड्यूस्ड बिटवीन द ends of the wings, capital V is equals to B small b L. Put these values, B V ये वाला रखो 5/√3 multiplied by 10⁻⁴ multiplied by V is equals to 250 multiplied by this equals to 20. Alright, अब इसको थोड़ा सा solve करेंगे and we will get our answer. ठीक है, इसको ऐसा नहीं कर सकते हैं कि 250 है तो 250 को हम 4 से मल्टीप्लाई कर दें, यहां पे 4 से मल्टीप्लाई कर दें, 4 से डिवाइड कर दें. ठीक है, तो ये 4 से मल्टीप्लाई होते ही ये 1000 बन जाएगा, 250 का बन जाएगा 1000. ऑलराइट, 251000 बन गया. नाउ दिस 1000 एंड इट्स 10⁻⁴, 10⁻⁻ बचा और ये 2 में से 10⁻⁴ हटा दीजिए, या फिर मैं 2 मल्टीप्लाई कर दूं और ऊपर तो ये बन गया 10 और नीचे भी 2 मल्टीप्लाई, सो इट इज 10. तो 10 1 हो गया, 10 3 4 हो गया, ये पूरा पूरा खत्म हो गया, बचा कितना
4, 5 जा 20, 5 by 2, 2.5 by root 3. तो ये हो जाएगा 2.5 by 1.732. तो ये जो एक्सप्रेशन आएगा ये लगभग 1.44 वोल्ट के अराउंड आएगा. ठीक है, सो यू कैन सॉल्व इट लाइक दिस. तो ये हमारा हो गया दूसरा क्वेश्चन. कुछ इसी तरीके बाकी जो क्वेश्चन इस चैप्टर से आए, ऑल दीज क्वेश्चन फॉर रिलेटेड टू थ्योरी पार्ट, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन थ्योरी पार्ट. सम क्वेश्चन इज ऑलवेज आस्क्ड फ्रॉम दिस चैप्टर विच इज रिलेटेड टू द मोशन ऑफ द कंडक्टर. ठीक है, हम उसको पिछले वाले चैप्टर में भी पढ़ेंगे अभी जब हम नेक्स्ट चैप्टर के बोर्ड क्वेश्चंस को स्टडी करेंगे. ऑल राइट, सो दिस इज ऑल अबाउट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन न्यूमेरिकल्स. सम क्वेश्चंस, मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस आस्क्ड वाज लाइक व्हाट इज म्यूचुअल इंडक्टेंस, कैलकुलेट म्यूचुअल इंडक्टेंस फॉर दैट पर्टिकुलर अरेंजमेंट और सम काइंड ऑफ दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस. सो यू हैव टू फोकस ऑन थ्योरी पार्ट आल्सो. ऑल राइट, थैंक यू.